So we are discussing the lung meridian. तो कल हमने देखा था लंग वन. सो यस्टरडे वी हैव सीन द लंग वन. नाउ विल प्रोसीड एंड विल सी द अदर पॉइंट्स. Is directly connected with the fluid for the transportation and for transformation. चाहे fluids को एक जगह से दूसरी जगह transport करना हो या बदलना हो, transform करना हो, lung are connected with both the things. So lungs are connected with the fluid transformation and transportation. This is our home and this is the water tank. This is the water tank over the home. So this water is supplied on the each part of the home where it required. तो water tank से पानी निकल कर हमारे kitchen में भी आता है, washroom में भी जाता है, हर जगह जाता है जहां जहां जरूरत है. So this is the body and this is the lungs. तो lung हमारे fluid body में फ्लूइड को ट्रांसपोर्ट करने वाले और ट्रांसफॉर्म करने वाले बहुत ही बड़े ऑर्गन हैं. सो व्हेन वी आर ईटिंग द फूड, सो दिस फूड इज पुशिंग डाउनवर्ड. In the digestive tract, जो भी हम खाना खाते हैं वो हमारे पाचन तंत्र में आगे बढ़ता रहता है. जैसे हमने खाना खाया, we have eaten the food. So this is the mouth. Then this food is going in the food pipe. Then this food is going in the stomach. Then this food is going in the small and large intestine. So this food is always having downward movement. हम जो भी खाना खाते हैं वो हमेशा नीचे की ओर जाता रहता है, गति करता रहता है. इसीलिए कहते हैं कि स्टमक का काम है खाने को नीचे की ओर धक्का देना. तो जो भी हम खाना खाते हैं खाने को नीचे की ओर धक्का देना ये किसका काम है? ये स्टमक का काम है. तो स्टमक क्या करता है? खाने को नीचे धक्का देता रहता है. और जब स्टमक ये नहीं कर पाता और खाना उल्टा चढ़ने लगता है, सो द स्टमक इज पुशिंग द फूड डाउनवर्ड. एंड व्हेन स्टमक फेल टू डू दिस, व्हेन स्टमक फेल टू पुश फूड डाउनवर्ड, then we are telling that stomach become rebellious. तो हम कहते हैं कि भाई स्टमक बिगड़ गया है, रिवेलियस हो गया है और खाना नीचे न जाकर ऊपर की ओर जाने लगता है. सो द रिवर्स मूवमेंट, रिवर्स
movement of qi in the digestive tract. तो हमारे पाचन तंत्र में जब उस ऊर्जा की गति विपरीत हो जाती है तो व्यक्ति को हिकअप्स, वॉमिटिंग, बेल्चिंग, तो डकारें आती हैं, हिचकियां आती हैं, वॉमिटिंग होती है. तो जैसे ही हम क्या करते हैं कि हम लंग वन, लंग फाइव और लंग सेवन तीनों को सेडेट करते हैं. सो व्हेन वी आर सेडेटिंग द लंग वन, लंग फाइव, लंग सेवन, सो दे आर सेंडिंग द लंग एनर्जी डाउनवर्ड. तो ये लंग की एनर्जी नीचे की ओर जाना चालू हो जाती है, लंग ची डाउनवर्ड. एंड दिस हेल्प स्टमक टू सेंड द ची डाउनवर्ड. दिस हेल्प लार्ज इंटेस्टाइन टू सेंड द ची डाउनवर्ड. तो जब लंग की ऊर्जा नीचे की ओर जाती है तो स्टमक की दिशा वापस सुधर जाती है और जो ऊर्जा ऊपर की ओर दौड़ रही थी वापस नीचे जाना चालू हो जाती है. तो लंग वन, लंग फाइव और लंग सेवन को सेडेट करके हम वापस ऊर्जा की दिशा को सही बना सकते हैं. So we can balance the qi in the stomach with the help of lungs. So lung ke points ka bada mahatvapurna yogdan hai. So if someone is suffering with the vomiting, hiccups and diarrhea, so always remember lung 1, lung 5 and lung 7. मैंने आपको बताया था कि ये कैसे पॉइंट लगाते हैं. लेट्स सी वंस अगेन हाउ टू पुट द पॉइंट्स. लुक एट वंस अगेन. सो फर्स्ट वी हैव टू इंसर्ट द पॉइंट लंग वन, देन लंग फाइव, देन लंग सेवन. सो दिस इज द नीडल. From the center, if you go six chun, center से छह chun बाहर जाकर इस collar bone के नीचे, इस collar bone से one chun नीचे, this is the collar bone, this is the clavicle bone, this is the collar bone and clavicle bone. So from the center line, first major six chun. So from the center line, I am measuring 6 chun, 4, 3 chun, then 3 chun. So this is the 6 chun. Now from this collarbone, I am coming 1 chun down. So I can feel the clear depression here. So I will take the needle and I will put the point here. This will be the my first point. Look at the needle. So this will be my first point. As soon as you put the this first lung one, it will send the fluid downward. Who is depositing in the upper part? Not only fluid, all the unwanted deposition, all the unwanted phlegm
all the unwanted, undigested food, all the unwanted things. Who has, suppose someone is having some unwanted deposition in the shoulder joint, so feeling shoulder pain, having shoulder pain because of unwanted phlegm deposition. You put the lung one, just one point will release the shoulder pain. तो कई बार क्या होता है कि किसी को कंधे में दर्द है. कंधे में दर्द क्यों? क्योंकि कंधे के अंदर कुछ भर गया, टॉक्सिन भर गए हैं, उसने जाम कर दिया कंधे को, फ्लेम भर गया है, उसने कंधे को जाम कर दिया. आपने लंग बन को लगाया और वो फ्लेम को, कफ को, अनडाइजेस्टेड फूड को नीचे उतार देगा और कंधे का दर्द चला जाएगा. लंग वन से कितने लोगों ने कंधे का दर्द ठीक किया? सिर्फ सिंगल पॉइंट. So this is the lung one. Or you can put the seeds in the sujok on the location of lung one. The next point will be lung five. We will discuss all the points. So let's see next point. So look at this point. Look at this. This is the elbow joint. The center, this is the tendon. The name of this tendon is biceps tendon. You can see this is the tendon. I can feel the clear tendon here. Iska naam hai biceps tendon. Is biceps tendon se if I go one chun lateral. So this is the location of lung five. So I will put next point. This is the lung five. You can see this is the lung five. Wonderful point. The lung five is very wonderful point because lung five will descend the chi downward. तो जैसे lung five को हमने लगाया, fluid को नीचे की ओर भेज देगा, गर्मी को निकाल देगा, गर्मी को नीचे की ओर भेज देगा. इसलिए lung five को लगाने से हमारे लंग की गर्मी निकल जाती है और इसीलिए कहते हैं कि लंग फाइव इज वेरी वंडरफुल पॉइंट फॉर स्किन. सो दिस द नेक्स्ट पॉइंट, लंग फाइव. लंग फाइव इज वेरी वंडरफुल पॉइंट फॉर द स्किन. लंग फाइव लंग की ऊर्जा को नीचे की ओर भेजता है. अब आप देखिए कि जब लंग में ऊर्जा बढ़ेगी, जब लंग में गर्मी बढ़ेगी, तो बताइए कि जब पानी गर्म होता है, तो जब भी पानी गर्म होता है भाप बन के ऊपर उड़ता है. गर्मी का नेचर है ऊपर की ओर जाना. तो जब लंग में गर्मी बढ़ती है तो गर्मी बढ़ने से लंग की ऊर्जा ऊपर की ओर चढ़ती है. वो लंग की सामान्य दिशा नहीं है. तो जैसे पानी को गर्म करने पर उसकी भाप बनती है और वो ऊपर उड़ती है, ऐसे लंग में गर्मी बढ़ेगी तो लंग की ऊर्जा नीचे आना चाहेगी नहीं. तो लंग फाइव के द्वारा हम लंग की गर्मी को निकाल देते हैं और लंग की ऊर्जा नीचे आना चालू हो जाती है. क्योंकि लंग फाइव, आगे हम समझेंगे कि लंग फाइव इज द वॉटर पॉइंट. लंग फाइव इज द वॉटर पॉइंट. हु इज रिस्पॉन्सिबल टू कूल डाउन द लंग एनर्जी? सो व्हेन वी आर पुटिंग द लंग फाइव, इट इज कूलिंग डाउन द लंग एनर्जी. सो लंग एनर्जी इज कमिंग डाउन.
So this is the location of lung. 1 minute. Gopi? And again, I'm telling that we have to do the sedation. So this is the lung fibre. Okay, I will see. This is another needle. Maybe this is the visible clearly. This is the lung fibre. So what we are doing, many times we are taking out some drop of blood from this location, from the lung fibre. As soon as you take out the blood from here, it will reduce the energy in the lung. So it is very wonderful for the skin problems. So jaise hi hum lung fibre se blood nikalte hain, तो लंग फाइव यानी इस एरिया में से कहीं से भी ब्लड निकालते हैं तो लंग की एनर्जी को शांत कर देता है. सो वी आर टेकिंग आउट द सम ड्रॉप ऑफ ब्लड फ्रॉम द लोकेशन ऑफ लंग फाइव. सो वी आर टेकिंग आउट द सम ड्रॉप ऑफ ब्लड फ्रॉम द लोकेशन ऑफ लंग फाइव. As soon as we take out the some drop of blood from the location of lung 5, it will reduce the energy in the lungs. So the lung energy will move downward, will descend downward. So it's a very good treatment for the shortness of the breath, for the dyspnea, for breathlessness. So this is our lung 5. And the third needles will be lung 7. So the lung meridian from here, this is the location of lung 9. This is the location of lung 9 on the wrist. ये है lung 9 की location है. And this is the location of lung 5. From the central, one chun lateral. Now combine both the points. So this is the lung meridian. So this is the lung meridian. If we combine both the point, then this is the lung meridian. So the lung 5 to lung 9, this is the root. The distance between lung 5 to lung 9 theoretically is 12 chun. 12 चुन. लंग 5 से लेके लंग 9 तक की जो दूरी होती है वो 12 चुन होती है थ्योरेटिकली. सो दिस इज द लंग 5 एंड दिस इज द लंग 9. नाउ सो व्हेन लंग मेरिडियन इज गोइंग लाइक दैट एंड रीचिंग हियर, suddenly it get split and turn on the outer side and come back.
तो जो लंग मेरिडियन जाता है लंग फाइव से लंग नाइन तक, तो लंग फाइव से ये लंग नाइन तक जाता है, तो धीरे धीरे जाता है जाता है जाता है और थोड़ा सा अपने रास्ते से भटक जाता है और फिर वापिस आके लंग नाइन पर खत्म होता है. सो फ्रॉम द लंग फाइव व्हेन द लंग मेरिडियन इज पासिंग, इट इज गोइंग इन द स्ट्रेट डायरेक्शन, देन सडनली इट इज वंडरिंग स्प्लिटिंग फ्रॉम द ऑन डायरेक्शन एंड गोइंग ऑन द साइड देन कमिंग बैक एंड रीचिंग ऑन द लंग नाइन लोकेशन. So this is called split point. The name of this point is split meridian point. Split meridian point. And the other name of this point is LU7. LU7. So this is called split point because this is not on the root. This is just the lateral side on the yin yang border. तो लंग सेवन कहां होता है? लंग सेवन हमारे लंग मेरिडियन पर नहीं होता, बल्कि वो थोड़ा सा बाहर की तरफ ये यिन यांग बॉर्डर पर होता है. तो जब भी लंग सेवन को नापना हो तो हम क्या करते हैं कि कलाई से दो अंगुल पहले आते हैं. फ्रॉम द रिस्ट वी आर कमिंग टू फिंगर प्रॉक्सिमल, कलाई से 1.5 चून प्रॉक्सिमल आते हैं. So from the wrist we are coming 1.5 chun proximal. This is the bone. Over the bone, this is the location of lung 7, the wonderful point of the lung meridian, the most effective point of the lung meridian, lung 7. So the lung meridian is going like that, lung meridian is passing like that. So we are putting the needle in the opposite direction. So I have inserted the needle in the opposite direction. So this is the sedation of the lung 7. So lung 1, lung 5 and lung 7 sedation is very wonderful. So teen binduon ke sedation ke ko karke hum lung ki upar bhari hui urja ko niche utar sakte hain aur chhati ko halka kar sakte hain, breathing ki takleef ko halka kar sakte hain. So this is the wonderful treatment for the edema over the face, swelling over the face, puffy eyes. Frozen shoulder, pain in the shoulder, restricted movement in the shoulder joint. So this is a very good treatment. So the combination of three points. आप सीट्स भी लगा सकते हैं. आप इन्हीं बिंदुओं पर ऑन द सेम पॉइंट्स यू कैन पुट द सीट्स. सो लंग वन, लंग फाइव, लंग सेवन. Sedation, sedation, sedation. Tino point ko sedation karna hai. With needle or with seeds or magnets. That is your choice. So lung one is good for sending chi downward. Lung one की मदद से हम ऊर्जा को नीचे भेज देते हैं और लंग को हल्का कर देते हैं, छाती में हल्कापन ले आते हैं. This is good for
sending fluid downward. ऊपर के फ्लूड्स को हम नीचे भेज देते हैं और चेहरे की सूजन को हल्का कर देते हैं. सो इट इज गुड फॉर फेशियल इडिमा, चेहरे की सूजन के लिए. पफी आईज, लंग वन इज गुड फॉर फ्रोजन शोल्डर. And a restricted movement of the shoulder. Shoulder में से unwanted phlegm को नीचे भेज देते हैं because sending phlegm downward. Sending undigested food downward. So making the freeing the joints. तो चाहे ऊपर का जितना भी कचरा हो, जैसे क्या होता है हमारे घर में जो भी कचरा होता है हम कैसे बाहर फेंकते हैं, पानी डालते हैं, फिर झाड़ू लगाते हैं और पानी के द्वारा पूरा कचरा उस पानी में घुल जाता है और बाहर फेंक देते हैं. उसी तरह से हमारे शरीर का जितना भी कचरा है उस फ्लूइड के माध्यम से नीचे की ओर भेज दिया जाता है और मल मूत्र के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है. सो ऑल द टॉक्सिन्स, फ्लेम, अनडाइजेस्टेड फूड मिक्स विद द वॉटर एंड सेंड डाउनवर्ड सो दैट इट कैन बी एक्सपेल्ड आउट. सो व्हेन देयर इज एक्सेसिव एनर्जी इन द अपर पार्ट, when there is a plus in chi, phlegm, kapha in the chest cavity or in upper part, जब किसी के छाती में या अपर पार्ट में कुछ ज्यादा ही कफ हो, ज्यादा ही ऊर्जा हो, तो उसे क्या होता है, उसे छाती में भारीपन, चेस्ट ऑपरेशन, छाती में भारीपन का लगना, श्वास का फूलना, डिस्निया, श्वास का फूलना, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, छोटी छोटी श्वास आना, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, श्वास खींचने में तकलीफ होना. तो हम लंग वन, लंग फाइव, लंग सेवन को लगाकर हम छाती की ऊर्जा को नीचे भेज देते हैं. सो लंग वन इज वेरी गुड पॉइंट फॉर दीज ऑल कंडीशन. एंड आई ऑलरेडी टोल्ड यू दिस इज ऑल्सो वेरी गुड फॉर द वॉमिटिंग, नॉशिया, हिकअप्स, बल्चिंग. व्हाई? बिकॉज लंग सेंडिंग ची डाउनवर्ड. सो स्टमक इज सेंडिंग ची डाउनवर्ड. तो जब लंग अपनी ऊर्जा को नीचे भेजता है तो स्टमक भी अपनी ऊर्जा को नीचे भेजता रहता है जो उसकी सामान्य दिशा है. तो हमारे शरीर में लंग का काम है नीचे की ओर ऊर्जा को भेजना, स्टमक का काम है नीचे की ओर ऊर्जा को भेजना. जब तक ये काम ठीक से चालू है तब तक हम स्वस्थ हैं और जब इनकी दिशा उलट गई, पलट गई, रिवेलियस हो गई तो हम अस्वस्थ हैं. सो द लंग एंड स्टमक बोथ इन सेंडिंग द एनर्जी डाउनवर्ड. सो वी आर हेल्दी इफ दे बिकम रिवेलियस एंड सेंडिंग द एनर्जी इन द अपोजिट डायरेक्शन, सो वी बिकम अनहेल्दी. सो वी कैन पुट ब्यूल मैग्नेट, डेफिनेटली वी कैन डू द ट्रीटमेंट फॉर एवरीथिंग, even tuberculosis, but we have to make the proper protocol. So this was the little discussion of the lung one. If we talk about the lung five, what is lung five? Lung five is very important point. Lung five bada hi mahatvapurna point hai.
It is a very important point. Lung 5 is the water point of the lung meridian. Hamare lung ka water point hai. So look at this image. This is the location of lung 5 in the elbow. This is the location of lung 1. This is the lung 5 and this is the lung 7. So come back to the lung 5. So lung 5 hamare elbow mein paya jata hai. All the points available in the elbow joint. So the lung 5 is the point who is also called water point or Heci point of the lung meridian. Lung 5 ko hum water point kehte hain kyunki ye cheezon ko thanda karta hai. Aur ise Heci point kehte hain kyunki iske paas samudra ke saman vishal matra mein urja pai jati hai. So the lung 5 is the Heci point. And lung 5 is also water point. So the lung 5 is cooling the lung energy and the having tremendous amount of energy. So jab bhi hume lung ko thanda karna ho, maan lo lung ki urja bahut garam ho gayi hai. So whenever we want to cool down the lungs, use the lung 5. So because lung 5 is the water point, lung 5 is the Heci point, lung 5 water point bhi hai aur lung 5 Heci point bhi hai. So number 1, it is draining the heat, from lungs. तो पहला तो इसका काम हुआ कि लंग से ऊर्जा को ड्रेन करते हैं, फालतू की ऊर्जा को बाहर निकालते हैं. दिस इज द कॉज दे आर वेरी गुड फॉर स्किन, वेरी वेरी गुड फॉर स्किन. तो लंग में जब ऊर्जा और गर्मी बढ़ जाती है तो स्किन में एलर्जीज क्रिएट होती है. So the lung 5 is very good point for the skin allergies. Second, sending fluid downward. Ye bhi fluid ko niche ki or bhejte hain. Third, agar fluid niche nahi jayega, lung mein bhara reh jayega, to kya hoga wahi? Shortness of breath. Dyspnea, yani swas lene mein takleef hona, aur shortness of breath, choti choti saanse aana. Dyspnea, dys ka matlab hai kasht ke saath. The meaning of dys is kasht, with difficulty. Dys means difficulty. So difficulty, difficult breathing or the shortness of breath. So we can expel the unwanted energy downward. So lung 5 is also good for swelling and edema over the face. To jab hamare chehre par swelling aa jati hai to bhi bada acha kaam karte hain. Now the most important thing of the lung 5, the most important thing of the lung 5 is suppose the lung is energy is blocked. Lung chi is blocked. माना कि एकदम lung की ऊर्जा blocked हो गई है. कई बार हो जाती है. कोई infection हुआ, कोई bacteria virus का आक्रमण हुआ, और किसी भी कारण से lung की ऊर्जा blocked हो गई. अब नीचे नहीं आ रही है. It is not flowing downward. So what will happen? So lung chi is blocked because of infection. Infection and lung chi is blocked.
So lung is not sending fluid downward. Lung fluid को नीचे नहीं भेज रहा है क्योंकि lung में infection होने के कारण उसकी ऊर्जा block हो गई है. तो क्या होगा? जब fluid नीचे आएगा ही नहीं तो urine कहां से बनेगा? No urination. Or we can tell blocked urine. Blocked urine. No urination or blocked urine. So this is the person. Suppose this is the person. Sometimes we see a person suffering with some infection. This infection blocking lung qi. So fluid is not coming downward. तो जब इंफेक्शन हुआ और लंग की ऊर्जा ब्लॉक्ड हो गई, फ्लूइड नीचे नहीं आ रहा है, अब क्या होगा? इट विल क्रिएट द स्वेलिंग इन द आर्म्स, स्वेलिंग इन द लेग्स, स्वेलिंग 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 एंड ब्लॉक्ड यूरिन. यूरिन ब्लॉक हो गया और सारा लिक्विड बॉडी में फैल गया, स्वेलिंग क्रिएट कर दी. बिकॉज लंग इज नॉट प्रॉपर, लंग इज नॉट सेंडिंग द फ्लूइड डाउनवर्ड. सो दिस फ्लूइड इज डिपोजिटेड इन द आर्म्स एंड लेग्स और इवन ऑन द फेस. इवन स्वेलिंग ऑल ओवर द बॉडी, स्वेलिंग ऑन द फेस, स्वेलिंग ऑन द आर्म, स्वेलिंग ऑन द लेग्स, स्वेलिंग ऑल ओवर द बॉडी, बिकॉज यूरिन इज ब्लॉक्ड, यूरिन इज नॉट कमिंग आउट. सो इट इज The fluid is deposited in the body. तो कई बार ऐसा होता है कि यूरिन तो बंद हो गया, ब्लॉक हो गया और पूरा शरीर फूल गया, सूज गया. तब भी हम क्या करते हैं? मुख्य रूप से हम लंग फाइव को सेडेट करके हम फ्लूइड को नीचे की ओर गति प्रदान करते हैं. सो लंग फाइव इज वेरी वंडरफुल पॉइंट फॉर दीज कंडीशंस, बिकॉज लंग फाइव इज अ हीसी पॉइंट. The hisi point means having tremendous qi, tremendous amount of qi, like a ocean, like a sea. So the lung five is very good. Even we can use lung one, lung five, lung seven, all the three points, and the lung five is very good point. So if someone is suffering with a blocked urination, with the edema in the arms and legs, all around in the body, sedate the lung five or take the blood from the lung five. Take out the some drop of blood from the lung five. So lung five is very good point for edema, for swelling, for blocked urine. On the opposite hand, if lung are poor, अब मान लो lung इतने कमजोर हैं कि lung अपना काम ही नहीं कर पा रहे हैं. Lung का काम क्या है? Transformation and transportation. ट्रांसपोर्टेशन का मतलब है एक ट्रक की तरह एक सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाना, वो तो हो गया ट्रांसपोर्टेशन. तो फ्लूइड को नीचे भेजना, वो तो हो गया ट्रांसपोर्टेशन. और ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब है कि लिक्विड को अलग अलग प्रकार में बदल देना और दर्द थोड़ा जमा कर देना, उसका स्वरूप बदल देना. जैसे दूध को जमाया दही बन गया, यह ट्रांसफॉर्मेशन है. दूध से पनीर बन गया, यह ट्रांसफॉर्मेशन है. दूध से मलाई बन गई, ये ट्रांसफॉर्मेशन है. सो द मीनिंग ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन, चेंजिंग द फॉर्म एंड यूजिंग फॉर द बॉडी इन डिफरेंट पर्पज, फॉर डिफरेंट पर्पज. तो सपोज लंग्स आर पुअर एंड अनेबल टू डू द ट्रांसफॉर्मेशन एंड ट्रांसपोर्टेशन,
the transformation and transportation of fluid. कर ही नहीं पा रहे हैं, कमजोर हो गए. लंग का काम क्या है? सो लंग इज डूइंग द वेरी वंडरफुल जॉब इन द ह्यूमन बॉडी. सो लंग इज स्प्रेडिंग द फ्लूइड ऑल अराउंड, स्प्रेडिंग फ्लूइड ऑल अराउंड इवन ओवर द स्किन. हमारी स्किन में जो लुब्रिकेशन होता है वो लंग का ही तो होता है. लंगी तो हमारी चमड़ी के नीचे वो पानी की लेयर को फैलाता है, और जब लंग सूख जाएगा, लंग ठीक से काम नहीं करेगा तो चमड़ी भी सूख जाएगी. सो लंग इज अनेबल टू डू द वर्क बिकॉज लंग इज पुअर. देन व्हाट विल हैपन? लंग इज नॉट डूइंग प्रॉपर वर्क. So fluid is coming downward and person even doing more and more frequent urination. तो जब लंग, ये लंग है और लंग ने अपनी ऊर्जा को नीचे भेजा और किडनी ने इस ऊर्जा को प्राप्त किया और किडनी ने ऊर्जा से यूरिन का निर्माण किया, किडनी ने फ्लूइड से यूरिन का निर्माण किया और किडनी ने कुछ भाग ऊपर वापस लंग को भेज दिया, क्योंकि किडनी ने बोला पूरा फ्लूइड निकालने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा फ्लूइड निकाल दो जो बेकार है और जो काम का उसे वापस एब्जॉर्ब कर लो. लेकिन लंग तो कमजोर है, लंग तो एब्जॉर्ब कर ही नहीं पा रहे हैं, तो यूरिन बार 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 होता है. सो द फ्रिक्वेंट यूरिनेशन इज ऑल्सो बिकॉज ऑफ पुअर लंग्स. सो आइदर दिस द ब्लॉक्ड यूरिनेशन और दिस द फ्रिक्वेंट यूरिनेशन, वी कैन टेक द हेल्प ऑफ लंग फाइव. सो द लंग फाइव इज वेरी वंडरफुल पॉइंट फॉर फ्रिक्वेंट यूरिनेशन एज वेल एज द ब्लॉक्ड यूरिनेशन. सो फॉर बोथ द पर्पज we can take the help of lung 5. तो lung 5 जब ठीक से काम, हमारा lung ठीक से काम ना करे, कमजोर हो जाए, तो भी हम lung की ताकत को बढ़ा सकते हैं. और जब lung की ऊर्जा blocked हो जाए और urine blocked हो जाए, तो भी हम lung 5 के द्वारा इसे ठीक कर सकते हैं. So the lung 5 is useful in both the condition. So now let's proceed for the next point, that is lung 7. I told you the lung 7 is the split meridian point. Lung 7 एक split meridian point है, यानी meridian सीधा सीधे जा रहा था और lung 7 थोड़ा बाहर निकल गया, इसलिए हम इसको split meridian point कहते हैं. This is the split meridian point. The lung 7 is very important point. Why? So let's see. Number one. This is the lung meridian, start from the lung 1 and ending on the lung 11. Hamara lung meridian lung 1 se start hota hai aur lung 11 par khatam hota hai aur beech mein aata hai lung 7, and in between we are getting the lung 7 point. From the lung 7 there is a branch going and meeting with the partner channel. Lung 7 से एक ब्रांच निकलती है और अपने पार्टनर चैनल से मिलती है, इसीलिए लंग 7 को हम एग्जिट पॉइंट भी कहते हैं. सो लंग 7 इज ऑल्सो कॉल्ड एग्जिट पॉइंट. सो सपोज इफ यू डू समथिंग इन द लंग 7, सो द लंग 7 इज कनेक्टेड विद द partner channel. So we can receive the energy from the partner or we can send the energy to the partner. So we can balance the lung meridian by using lung 7, because lung 7 having some relationship with the partner channel. So when lung is poor,
lung 7 can ask the energy. And when lung is excessive, lung 7 can send the energy in the partner channel. So lung 7 से एक ब्रांच निकलकर अपने पार्टनर चैनल से मिलती है ना, इसी कारण लंग 7 बड़ा ही महत्वपूर्ण पॉइंट है। इसे हम लंग मेरिडियन का एग्जिट पॉइंट कहते हैं। जरूरत के समय यह ऊर्जा को प्राप्त भी कर सकता है और अपने पार्टनर चैनल को यह ऊर्जा दे सकता है। सो लंग 7 इज कॉल्ड लियो कनेक्टिंग पॉइंट। तो लियो कनेक्टिंग पॉइंट, द मीनिंग ऑफ लियो कनेक्टिंग पॉइंट, the point who are connected with the partner channel. So this is the lung meridian and this is the partner channel, large intestine meridian, and this is the lung 7. So the one branch from the lung 7 going and meeting with the partner channel. So lung 7 is called Leo connecting point. तो लियो कनेक्टिंग पॉइंट का मतलब वो बिंदु होते हैं जहां से एक बाईपास रोड निकलकर अपने पार्टनर चैनल से मिलती है। और इसीलिए जब हम लंग 7 को टोन या सेडेट करते हैं, सो वी कैन सेंड द एनर्जी इन द पार्टनर चैनल और वी कैन रिसीव द एनर्जी इन द पार्टनर चैनल। सो लंग 7 इज वेरी गुड पॉइंट फॉर ब्रेथलेसनेस, डिस्निया, इन सारी प्रॉब्लम के लिए जो श्वास की तकलीफें होती हैं, इन सब के लिए बहुत अच्छा पॉइंट है लंग 7। लंग 7 इज वेरी गुड पॉइंट फॉर कफ एंड कोल्ड, फॉर डिस्निया, फॉर ब्रेथलेसनेस। सो दिस इज द ह्यूमन बॉडी। दिस इज द ह्यूमन बॉडी एंड दिस इज द वन मेरिडियन। The name of this meridian is central meridian, who is starting from the genitals and going in this pathways till here. The name of this meridian is CB meridian. हमारे शरीर के front line में ये meridian पाया जाता है, जिसको हम CB meridian कहते हैं, जो genitals से start होता है और चिन के नीचे जाकर खत्म होता है, जिसे हम सीबी मेरिडियन कहते हैं। इसी में गर्भाशय आता है, इसी में नाभि आती है, इसमें हार्ट भी मिलता है, इसमें थायराइड और थ्रोट भी मिलता है, और ये चिन के नीचे खत्म होता है। सो दिस द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मेरिडियन, बिकॉज दिस इज गोइंग थ्रू फ्रॉम द जेनिटल्स, यूटरस, नेवल, हार्ट, थ्रोट, थायराइड एंड एंडिंग बिलो द चिन। सो द नेम ऑफ दिस मेरिडियन इज सीबी मेरिडियन। Lung 7 is the master controller point of CB meridian. हम जब lung 7 को stimulate करते हैं तो यह पूरी central की line stimulate होती है। So the lung 7 is the master controller point of the CB meridian. So we tell lung 7 is the master point of CV meridian, or we tell Ren meridian. The other name of this meridian is Ren meridian. So lung 7 is the master point of Ren meridian. So lung 7 hamare CV meridian ka aur Ren meridian ka master point is single point. Sirf single point pure meridian ko stimulate kar deta hai. The single point is stimulating the whole meridian. So suppose if some female, अगर किसी female के uterus में कुछ problem है, in the uterus, suppose fetus is dead, fetus मर गया है और उसका placenta बाहर नहीं निकल रहा है, placenta is not coming out. अगर उसका placenta बाहर नहीं निकल रहा है, फीटस मर गया है, गर्भाशय में कोई तकलीफ हो गई है, यानी जेनिटल पार्ट की कोई भी प्रॉब्लम हो, सो एज सून एज वी स्टिम्युलेट द लंग 7, इट ओपन द यूटरस, इट ओपन द फ्लो। सो द लंग 7 इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट फॉर ड्रेनिंग, एक्सपेलिंग द प्लेसेंटा आउट। The lung 7 is very good point for
bringing the dead fetus. Dead fetus out. तो जब गर्भाशय में बच्चा मर जाए, हम लंग सेवन के द्वारा लंग सेवन को स्टिमुलेट करके हम प्लेसेंटा को भी बाहर निकाल सकते हैं, गर्भाशय को भी बाहर निकाल सकते हैं, गर्भाशय के में बच्चे की जो के पार्ट्स को बाहर निकाल सकते हैं. यानी हमारा लंग सेवन सेंट्रल लाइन को कंट्रोल करता है. सो द लंग सेवन इज कंट्रोलिंग द सेंट्रल लाइन. इवन इफ समवन इज सफरिंग विद द सम यूरिनरी प्रॉब्लम, यूरिनरी प्रॉब्लम, सपोज ब्लड इन द यूरिन, ब्लड इन द यूरिन और पेनफुल यूरिन, सो वी कैन हेल्प विद द हेल्प ऑफ लंग सेवन. लंग सेवन इज वेरी वंडरफुल पॉइंट फॉर द सेंट्रल लाइन. तो लंग सेवन मुख्य रूप से जिनेटल्स के लिए और प्लेसेंटा के लिए काम करता है. अब किसी महिला का गर्भाशय निकाल दिया है, सर्जरी कर दी है, हिस्टेक्टोमी कर दी है, अब वो फीमेल किसी भी ट्रीटमेंट के लिए आए, सपोज करो कि किसी महिला का गर्भाशय निकाल दिया और वो आपके पास आ रही है घुटने का इलाज कराने, तो पहले आप जो सेंट्रल लाइन में से जो ऑर्गन निकाला गया है उसका ट्रीटमेंट करो. यानी आप पहले लंग सेवन को लगाकर सेंट्रल लाइन की एनर्जी को ठीक करो, क्योंकि निकालने से वहां पर वात भर जाता है, वायु भर जाता है, और वो भी घुटनों में दर्द पैदा करता है. सो इफ यूट्रस हैज बीन रिमूव्ड, हिस्टेक्टोमी हैज बीन डन, सो इट ऑल्सो क्रिएट द एम्प्टी स्पेस देयर, इट क्रिएट द वाता, विंड, पेन इन द नी ज्वाइंट. सो वॉट वी कैन डू, फर्स्ट वी विल काम डाउन द सेंट्रल लाइन, वी विल काम डाउन द यूट्राइन एरिया विद द हेल्प ऑफ लंग सेवन, बिकॉज लंग सेवन इज द मास्टर पॉइंट ऑफ सेंट्रल लाइन. सो वी कैन ट्रीट द नी पेन सक्सेसफुली और एनी प्रॉब्लम, एनी पेन सक्सेसफुली. सो इफ एनी फीमेल हैज बीन रिमूव्ड यूट्रस विद द सर्जरी, देन ही सी सफरिंग विद द फ्रोजन शोल्डर और विद द नी पेन और विद द हील पेन और विद द लोअर बैक पेन. So never forget lung seven. Lung seven को कभी भूलिएगा मत. So lung seven is very important point. And lung seven is also very good point for all the emotional issues connected with the lungs. Emotional issues like sadness, crying, जो भी lung के issue होते हैं उनको ये ठीक करता है. So this was the little discussion of the lung seven. In the TCM, we are using points bilaterally. Suppose there is a blockage, blocked, painful. So this is excessive condition. Agar kisi ko blockage ho gaya hai aur painful condition hai, so we will do the sedation. तो हम सेडेशन करेंगे. सपोज पेनफुल यूरिनेशन, ब्लॉक्ड यूरिनेशन, तो सेडेशन करेंगे. बट इफ समवन इज हैविंग फ्रीक्वेंट यूरिनेशन, अनेबल टू होल्ड द यूरिन, सो विल डू द टॉनिफिकेशन. तो जब भी कोई चीज ब्लॉक्ड होती है, आप ये समझिए, जब भी कोई चीज नाली में कचरा अड़ जाता है तो कचरे को निकालना पड़ता है. तो निकालना मतलब सेडेशन, निकालना, जैसे ब्लड को निकालना, ब्लड लेट करना, कचरे को निकालना, ये सेडेशन है. सो सेडेशन मींस यू वांट टू रिमूव समथिंग आउट, यू वांट टू रिमूव द ब्लॉकेज आउट, यू वांट टू रिमूव द हीट आउट, दैट इज सेडेशन. बट फ्रीक्वेंट यूरिनेशन, दैट बॉडी इज अनेबल टू होल्ड द यूरिन, सो गोइंग अगेन एंड अगेन, दैट इज वीकनेस, सो डू द टॉनिफिकेशन. Now, the very important point, the lung seven is a very good point for this part,
as per the TCM. The lung 7 is very good point for all the problem above the diaphragm. So the headache on the backside, neck pain on the backside, upper and middle back pain, upper and middle back pain, lung 7 is very good point. So lung 7 is called the distal point of this area, distal point of this area. This area means the back of head, the back of neck, upper and middle back, not the lower back. So hum lung 7 ko distal point kehte hain. Distal point ka arth hota hai ki डिस्टल पॉइंट क्या काम करते हैं कि डिस्टल पॉइंट एक सर्टेन एरिया के दर्द को दूर कर देते हैं. तो जब हम लंग सेवन को स्टिमुलेट करते हैं तो गर्दन का दर्द, सिर के पीछे का दर्द और पीठ का दर्द वो ठीक कर देता है. तो कभी भी किसी को गर्दन में, सिर के पीछे, पीठ में दर्द हो तो आप लंग सेवन को जरूर लगाइए वायलेटरल. सो यू कैन यूज द लंग सेवन वायलेटरली. So this was a little discussion of the lung 7. Let's proceed for the next point. तो जब देखिए आप एक बात समझिए कि सूजन क्यों आई है, what is the reason of, what is the cause of edema over the face? What is the cause of edema over the face? By the swelling over the face. Because lung is not sending fluid downward. Suppose you want to send something downward. So suppose there is a air in the balloon. So this is the balloon. And inside the balloon, there is air. So balloon want to go upside. Now, if you want to bring the balloon downward, what you will do? You will drain the air out. So you will do sedation. So balloon will come down. So if you want to bring the fluid downward, so do the sedation. So jab hum fluid ko niche लाना चाहते हैं तो हम सेडेशन करते हैं. तो जब चेहरे पर स्वेलिंग होगी तो हम चेहरे के फ्लूइड को नीचे कैसे लाएंगे? लंग की ऊर्जा को सेडेट करके, तब वो नीचे की ओर आएगी. So in this way, there may be more combination. अभी ये तो हम point का discussion कर रहे हैं. We are not discussing the protocols. We have to make the full protocol, proper protocol. This is just a discussion of the points. We have to make the proper protocol. So in this way, we are doing. So this was the discussion of lung 1, lung 5, and lung 7. Still we have left lung 2, lung 3, lung 4, and here lung 6, then lung 9, lung 10, and lung 11. So enough for today. Now we'll see on the next class. Ab hum agli class mein discussion karenge.